आप जानते हैं वो कौन सा जानवर है जिसकी 8 आँखें होती हैं? चलिए जानते हैं। उससे पहले आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों, मकड़ी एक ऐसी जानवर है जिसके पास 8 आँखें होती हैं। कुछ मकड़ियों के पास 6 आँखें भी होती हैं। इसका कारण ये है कि मकड़ियों के पास गर्दन नहीं होती, तो ये अपने आगे पीछे, अपने दाएं बाएं आसानी से देख सके, इसलिए इनकी 6 या 8 आँखें होती हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि एक मकड़ी एक बार में 3000 से भी ज़्यादा अंडे दे सकती है और कुछ मकड़ियाँ अपने कद के 50 गुना दूर भी जंप कर सकती हैं।